मैगी ये मैगी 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 कब मैगी मैगी Why bro? Why? मेरे को गाना गाना है। मेरे को मैगी नहीं गाना है। 너 그래 너 요새 너 조금 이상 So hey guys, welcome back to my channel. This is Shruti और Product presenting you 24 hours Maggi challenge. तो इसमें हमें सुबह, दोपहर को और रात को तीनों टाइम मैगी खाना है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना। ठीक है? ठीक है। तो अब चलते हैं वीडियो के अंदर। ओके सो अभी बज रहे हैं 10:15। मैं यूजुअली ब्रेकफास्ट नहीं करती हूँ बट ये मैगी चैलेंज के लिए मैंने इतने सारे मैगी ला के रखे हैं तो खा लेंगे ब्रेकफास्ट। और चलो चलते हैं मैगी बनाने। ये रहा मैगी। तो हमारे पास है ये सारी मैगी। तो पहले कौन सा खाए? लेट्स, ये वाली मैगी मैं पहली बार खा रही हूँ। लेट्स ट्राई। 가고 고민이 생겼니 초등학교 영어 수업 시 ओके हम अब खाएंगे मैगी। इसे ना ग्रीन लेस का स्मेल आ रहा है, लिटरली ग्रीन लेस। सूख गया इतना जल्दी भाई, ऐसा थोड़ी होता है। मैगी ब्रेकफास्ट में मैगी, लंच में मैगी, डिनर में मैगी। आज तो हम मैगी चैलेंज करके रहेंगे। इतना भी मैगी पसंद नहीं है कि दिन भर मैगी खाते रहते हैं। ऐसा लग रहा है अच्छा ही है यार, इतना खराब नहीं है। मैगी अरे वो होता नहीं है वाइट सॉस पास्ता, वो इसका टेस्ट आ रहा है। नॉट बैड। इसको 10 आउट ऑफ में देती हूँ 6.5। ज़्यादा कम हो गया क्या? नहीं यार 6.5 सही है। 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 आखिरी थोड़े से बचे हैं। तो हमारा ब्रेकफास्ट सेशन कंप्लीट हुआ। अब हम मिलेंगे लंच के टाइम। मैंने ऑलरेडी घर पे बता दिया है कि मैं पूरे दिन मैगी खाने वाली हूँ। मम्मी भी लाइक क्या मैगी क्यों? पापा को तो पता ही नहीं है, खाना खाते टाइम शायद पता चल जाए क्योंकि हम लोग सब साथ में खाते हैं। ओके तो मिलते हैं ब्रेक के बाद। अभी बज रहे हैं 1:40 PM और ये अभी लंच का टाइम है। तो हम अभी जाएंगे और मैगी बनाएंगे, फिर मैगी खाएंगे। तो चलते हैं मैगी बनाने। 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니 후회할까봐 아파할 इस मैगी को साइड में रख दो। ये है ओट्स वाली मैगी। देखते हैं। प्लीज भगवान गंदा ना हो, प्लीज प्लीज। टेस्टी नहीं आ रहा है। इसको ना ज्यादा हिलाया भी नहीं और ये टूट गई। नहीं बट ठीक है। मजा नहीं आ रहा है यार। मेरे को खाना खाना है, मेरे को मैगी नहीं खाना है। इसमें बल्कि बहुत सारे वेजीज है, मेरे को नहीं खाना है। मैं ना बिना सोचे समझे कोई भी चैलेंज कर लेती हूँ, जैसे कि वो जोलो चिप चैलेंज। ना भूखते थे भाई, मैगी चैलेंज यार मैं उब गई हूँ। स्वीट कॉर्न
멈춰보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙잡으면 헤어질 것 같아서 ING just ING प्रॉब्लम मैगी में नहीं है, प्रॉब्लम मेरे में। बिल्कुल मन नहीं कर रहा यार खाने का, खा लेते छोड़। वो जो रामेन नूडल्स था नहीं 2x वाला जो हमने किया था, अगर आपने नहीं देखा है तो देखना, आई बटन में दूंगी। उसका टेस्ट ऐसा ही था, बट वो तीखा था भाई, जा रहा था ना अंदर, इतना तीखा था, टेस्ट सेम ऐसे ही था। निकलना क्या भाई, कैसे खाऊं मैं? मुझे इतना जोर से भूख लगी थी, मेरी भूख भी मर जा रही है भाई। मैं क्यों अपना दिमाग लगाती हूँ यार? झेलो, मैं आज को भी मैगी कैसे खाऊंगी? ज्यादा अच्छा यार। वाई ब्रो वाई। मैं इसके अंदर का ना कॉर्न खा लेती हूँ, ठीक है? plus ING हमारा लंच हुआ कंप्लीट और हम मिलेंगे डिनर के टाइम ब्रो। अभी बज रहे हैं 9:10 और डिनर का टाइम हो गया है और हमें अभी जाना पड़ेगा और मैगी बनाना पड़ेगा। तो हम आते हैं मैगी बना के। ओके 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니 후회할까봐 아파할까봐 और ये आ गया है हमारा शेजवान मैगी। सुबह से खा के मेरा दिमाग खराब हो गया है। कोई ना, आखिरी बार है, फिर बहुत दिन तक मैं मैगी नहीं खाऊंगी। थोड़ा बेटर लगा। हम खाएंगे मेरे हाथों का बना हुआ मैगी ना। आई एम मास्टर शेफ। ING just ING 내 맘은 아직 ING आखिरी बाइट। खत्म हो गया, खत्म हो गया। फाइनली मेरा मैगी चैलेंज खत्म हुआ। अब मैं कल कुछ और खाऊंगी। तो मेरा मैगी चैलेंज खत्म हो गया। मैंने सुबह भी मैगी खा लिया, दोपहर को भी मैगी खा लिया, रात को भी मैगी खा लिया। बट अगर ये चैलेंज आपको अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो अब हम चलते हैं